ये 120 वाट का है, 20 वाट 1850 मिली एम्पेयर, 50 से 70 वोल्ट इसका आउटपुट डीसी वोल्टेज है। लेकिन कंपनी की पॉलिसी ये है कि इसको कोई रिपेयर नहीं कराए। कंपनी इस प्रकार से इसके अंदर ड्राइवर देती है ताकि कोई भी मिस्त्री इसको रिपेयर नहीं करे और ये इलेक्ट्रॉनिक्स का एक कचरा बन के रह जाए ख़राब होने के बाद में। तो मेरे हिसाब से ये बहुत गलत पॉलिसी है, इसके ऊपर प्रतिबंध लगना चाहिए। ये बहुत सारा कचरा हो जाएगा ऐसे तो।